सो हेलो गाइस, हाउ आर यू? वंस अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आप लोग कैसे हैं? आई होप अच्छा होगा आप सभी लोग। तो आज कुछ धमाल करने वाला है वैसे, और आज ये मेरा एको है नहीं और एक दोस्त का बाइक है, देख सकते हैं आप लोग SC। तो इनका हम अभी साउंड टेस्ट लेंगे। अभी तबाही होने वाला है वो भाई साहब, इनका जो होगा आज का ब्लॉग। तो चले हम लोग करते हैं अभी इन पे राइट। फीलिंग एक्साइटेड राइट नाउ। तबाही वाला होगा ओ भाई साहब। Let's start the devil। सो हेलो गाइस, वीडियो को जरूर एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि इनका जो होगा आज टॉप एंड तक हम लोग टेस्ट करेंगे इनका जो साउंड, और तबाही होगा सर जो भी होगा। तो चले वीडियो में आप लोग देखते रहिए। अभी लेट्स स्टार्ट आवर राइट बेब्स। ओ भाई साहब, साउंड सुन सकते हैं आप लोग, काफ़ी तबाही वाला है। तो लेट्स स्टार्ट एंड भाई साहब तबाही वाला नेक्स्ट लेवल वाला साउंड है। ऑसम मैन। हाँ हे गाइस, अगर आप लोग को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आप लोग चैनल पे नहीं हो तो। इफ यू लाइक दिस साउंड, कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कर देना आप लोग। क्या अगर मेरा जो एको है उनमें भी अगर ये एको ऐसा चाहिए साउंड क्वालिटी तो आप लोग जरूर बता देना। ओ भाई साहब काफ़ी दमदार वाले वैसे। हो भाई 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 तबाही भाई नेक्स्ट लेवल। काफ़ी दमदार है वैसे, और लुक्स देखो इनका। ओ भाई साहब काफ़ी सेक्सी है वैसे। और वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और अगर लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आने वाला दिनों में आपको और अच्छा जो वीडियो होगा आप लोगों को जरूर मिलेगा। तो और लास्ट टाइम के लिए आप सभी के लिए एक बार मैं इनका जो साउंड है सुना देता हूँ।
गाइस वीडियो को ये एंड करते हुए, अगर वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर देना, और चैनल नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि बाय बाय। मिलते हैं आपको सीधे नेक्स्ट ब्लॉग पे। टिल देन सी यू इन नेक्स्ट ब्लॉग। बाय बाय।